हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। तो आज की वीडियो में आप देख लें हमारे पास कितने क्यूट क्यूट से अल्फ़ाबेट लेटर्स हैं। तो हम इन अल्फ़ाबेट लेटर्स को पढ़ेंगे और इनके साथ कौन कौन से वर्ड बनते हैं वो भी हम पढ़ेंगे। तो ये है ए। ए इज़ फॉर एप्पल। बी। बी इज़ फॉर बॉल। सी। सी इज़ फॉर कैट। D. D is for dog. E. E is for egg. आप भी मेरे साथ पढ़ें। F. F is for fish. G. G is for goat. H. H is for horse. I. I is for ice cream. J. J is for juice. K. K is for kite. L. L is for lion. M. M is for monkey. N. N is for nose. O. O is for owl. P. P is for pen. Q. Q is for queen. R. R is for ring. S. S is for sunflower. T. T is for tree. U. U is for umbrella. V. V is for violin. W. W is for watch. X. X is for X-ray. Y. Y is for yacht. Z. Z is for zebra. तो अब हम अल्फ़ाबेट लेटर्स पढ़ेंगे। आप मेरे साथ पढ़ें। ए, बी, सी, डी, ई, एफ, जी, एच, आई, जे, के, एल, एम, एन, ओ, पी, क्यू, आर, एस, टी, यू, वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई, जी। तो बच्चों, कैसी लगी आपको आज की वीडियो। आई होप आपने अल्फ़ाबेट लेटर पढ़ना सीख लिए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।